Hello everyone, welcome to my channel Shakti Vlog. Today we will read a poem and understand its meaning in Hindi. This is a very beautiful poem. I wandered lonely as a cloud. मैं एक बादल की तरह अकेला भटकता था. I wandered lonely as a cloud that floats on high over vales and hills. When all at once I saw a crowd, a host of golden daffodils, beside the lake, beneath the trees, fluttering and dancing in the breeze. कवि स्वयं को एक अकेले बादल की तरह महसूस करता है जो पहाड़ियाँ और घाटियों के ऊपर तैर रहा है. वह अकेला और उदास भटक रहा होता है, लेकिन अचानक उसकी नज़र एक जगह पीले सुनहरे डैफोडिल फूलों की भीड़ पर पड़ती है. ये फूल झील के किनारे और पेड़ के नीचे लगे हुए होते हैं और हवा में लहराते व नाचते हुए दिखाई देता है. Continuous as the stars that shine and twinkle on the Milky Way, they stretched in never-ending line along the margin of a bay. 10,000 saw I at a glance, tossing their heads in sprightly dance. कवि इन डैफोडिल फूलों की तुलना आकाश गंगा में चमकते तारों से करता है. वे फूल इतने ज़्यादा और दूर तक फैले हुए हैं कि मानो अंतहीन पंक्ति हो. कवि कहते हैं कि उसने एक ही नज़र में 10,000 फूल देखे जो हवा में खुशी से झूमते और सिर हिलाते प्रतीत हो रहे थे. The waves beside them danced, but they outdid the sparkling waves in glee. A poet could not but be gay in such a jocund company. I gazed and gazed, but little thought what wealth the show to me had brought. झील की लहरें भी फूलों के पास नाचती हुई लगती है, लेकिन डैफोडिल्स की खुशी इतनी थी कि वे लहरों की चमक दमक को भी पीछे छोड़ देती है. कवि कहते हैं कि इतने आनंदित दृश्य में कोई भी कवि उदास नहीं रह सकता. वह बस निहारता रहा, पर उस समय उसे दृश्य की आत्मिक संपदा या भावनात्मक सुख का अंदाज़ा नहीं था. For oft when on my couch I lie, in vacant or in pensive mood, they flash upon that inward eye, which is the bliss of solitude, and then my heart with pleasure fills and dances with the daffodils. अब कवि बताते हैं कि जब वह अकेले अपने बिस्तर या सोफ़ा पर लेटे होते हैं और कभी उदास या चिंतन में डूबे हुए होते हैं, तब डैफोडिल्स की यह खूबसूरत छवि उसकी अंतर्मन की आँखों के सामने आ जाती है. यह स्मृति उसे अकेलेपन में भी सुख देती है और फिर उसका मन खुशी से भर जाता है और ऐसा लगता है जैसे उसका हृदय भी डैफोडिल्स के साथ नाचने लगता है. यह कविता प्रकृति की सुंदरता और उसकी अस्थायी छाप के बारे में है. कवि का कहना है कि प्रकृति के छोटे छोटे दृश्य भी जब हमारे मन में बस जाते हैं तो वे उदासी में भी हमें खुशी दे सकते हैं. यह कविता सादगी, शांति और मानसिक सुख का अद्भुत संदेश देती है. थैंक्स फॉर वॉचिंग.